ऐसा क्या है अमेज़न के जंगल में कि वहाँ लोग जाने से भी डरते हैं। वहाँ जो भी जाता है उसके लौट के आने की उम्मीद खत्म हो जाती है। ये दुनिया के जंगलों में से ये एक सबसे खतरनाक जंगल है। इसमें अजीबोगरीब सांप की प्रजातियां पाई जाती है, जो कि वो इतने खतरनाक सांप होते हैं अगर किसी भी मानव के एक बार काट ले तो उसका जिंदा रहना मुश्किल है। अगर आप सभी को ऐसी ही वीडियो देखनी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जब हम कोई भी वीडियो डेल सबसे पहले आप तक पहुँचे।